कोरोना वायरस ते हुण इस बर्ड फ्लू ने लोगों की चिंता वधा दी है। दस दईए कि हुण लोग सर्दियों के मौसम में अंडे ते चिकन खाण तो परहेज कर रहे हैं। इस दे कारण पोल्ट्री और अंडियां की दर भी बहुत घट गई है। सर्दियों के मौसम दौरान हर बार बाजार में अंडियां ते मुर्गियां की मंग दे नाल दरां दे विच भी वाधा होया, पर हुण बर्ड फ्लू आउण दे नाल भी कीमतां विच गिरावट आउणी शुरू हो गई है। हुण पोल्ट्री फार्म विच रेट भी अद्धा हो गया, पर चूण विच वेचण वालियां ने भी 20 ਤੋਂ 30 रुपए प्रति किलो तो घट विकना शुरू कर दिता है। आउण वाले सालां विच अंडा अते चिकन के रेट भी घट होणगे। बर्ड फ्लू के आउण नाल पोल्ट्री फार्म के संचालकों की चिंता वध गई है। ਉਹ जल्दी तो जल्दी तैयार मुर्गियां की विक्री विच लगे हुए ने। तुहानूं दस दईए कि बर्ड फ्लू विच पिछले 4 दिनों तो दर दे विच तेजी नाल गिरावट आई है, जबकि पहलां यह कुक 92 ਤੋਂ 95 रुपए प्रति किलो विक रहा सी, जबकि हुण बाजार दे विच 40 ਤੋਂ 45 रुपए प्रति किलो के रेट आ गए ने। इन्ना ही नहीं, अंडियां दा रेट भी 5 रुपए तो घट के 4 रुपए हो गया। पहलां अंडा 160 रुपए प्रति कैरेट ते पहुंच गया सी, हुण यह प्रति कैरेट 120 रुपए ते पहुंच गई है। पोल्ट्री फार्म चालक इस तो बहुत चिंतित ने। इस कारण पोल्ट्री फार्म संचालक ने तालाबंदी दे विच होए भारी नुकसान की चिंता करनी शुरू कर दी है। दरअसल फार्म ऑपरेटरों का कहना है कि उन्होंने कोरोना कारण पहले तालाबंदी विच महत्वपूर्ण नुकसान होया, हुण पोल्ट्री फार्म बर्ड फ्लू कारण नुकसान चल रहा है। तालाबंदी कारण उन्होंने पूरा सिस्टम दोबारा करना पिया। हुण हाल ही विच पोल्ट्री फार्म संचालक नूं 4 दिनों विच भारी नुकसान होया ते आउण वाले दिनों विच इस दे होर वधेरे होण दी संभावना है। दस दईए कि बर्ड फ्लू के जोखम के मद्देनज़र पशु पालन विभाग ने एक नवीं सेध भी जारी की है। इस दे कारण पंछियों ते विशेष निगरानी की जाएगी और रैपिड रिस्पॉन्स टीम 11 जनवरी को बनाई जाएगी। सब डिवीजन पद्धर ते रैपिड रिस्पॉन्स टीम बनाई जाएगी। इस विच जिले विच सब डिवीजन सिरसा, एलिनाबाद, कालावाली और डब्बवाली विच समय-समय ते निरीक्षण करेगा। सिरसा विच पहला ही बर्ड फ्लू बारे अलर्ट का ऐलान किया गया। डॉक्टर चिकन फार्म का निरीक्षण कर रहे हैं। इस दे नाल ही चिकन फार्म के दुआले चूना का छिड़काव करने की भी खबर मिली है। इस दे नाल ही मुर्गी फार्म नूं रिहाइश बस्ती विचों हटाउण दीआं हदायतां दित्तियां गईआं ने। ब्यूरो रिपोर्ट स्काई न्यूज़ पंजाब। खबर की ताज़ा अपडेट के लिए साडे YouTube चैनल को सबसक्राइब करो, फेसबुक चैनल को लाइक और शेयर करो।